हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आप देख रहे हैं, आज हम लोग घूमने आए हैं। तो आज हम लोग आए हैं ग्वालियर के चिड़ियाघर। तो बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है। ये मेरी बेटी है। तो वीडियो में अंत तक बने रहें, बिना स्किप किए पूरा देखें। वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, चैनल को ज्वाइन करना। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं, चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं।